यहाँ पर बहुत ज़्यादा पक्षी हैं और ये सारे पक्षी बहुत सुकून से रहते हैं इस मंदिर के ऊपर। और मंदिर कहाँ है? यहाँ बहुत अच्छे से रहते हैं ये लोग। लेकिन ये एक बहुत डेंजर आदमी है, ये पक्षियों को पकड़ के मटन बना के खा लेता है। देखिए इस डेंजर आदमी के पास एक टेक्निक है। ये पक्षियों को पकड़ता कैसे है देखिए। ये अब चावल लेके आया है घर से। दिखाओ चावल कहाँ है तुम्हारा भाई, कहाँ है? ये रहा चावल, ये देखो। इसको तुम कैसे पकड़ोगे? जल्दी बताओ। अरे ये तो बहुत खतरनाक है, कैसे पकड़ेगा पक्षियों को? जल्दी बोल। हाँ पकड़ेगा, ठीक है। चल अपनी पोटली उठा ले। अब ये चला पक्षियों को पकड़ने के लिए। ये बहुत बड़ा शिकारी है, हंटर नंबर 1। ये जा रहा है पोटली को लेके पक्षियों को पकड़ने के लिए। पक्षियों के पास पहुंच चुका है ये बहुत स्पीड से। अब ये देखो ऊपर पक्षी बैठे हुए हैं, ये देखो। और ये चावल लेके खड़ा है, जल्दी आजा। ये शुरू हो गया, अब पक्षियों को बुला रहा है ये। वो 2 पक्षी आ गए, ये देखो भाई ये। लेकिन ये बहुत पास बुला के और पक्षियों को पकड़ने की कोशिश कर रहा है। लेकिन ये इतना सारे हैं, ये सबको बुला लिया इसने पकड़ने के लिए, सबको बुला लिया है। अरे बाप रे, ये सारे पक्षियों को पकड़ के मटन बना के खाएगा क्या? इस आदमी का कोई भरोसा नहीं है। जा छिटो समझ। अरे पकड़ने चला गया है क्या? नहीं, सब भाग गए इस बार। ये फिर से इसने चावल के पोटली में हाथ डाला और ये फिर फेंका। अरे बाप रे, ये सारे पक्षी फिर से आ चुके हैं खाने के लिए। ये लालच दे के इन लोगों को पकड़ने की कोशिश कर रहा है जल्दी से। अरे बाप रे, फिर पकड़ने की कोशिश किया। जल्दी से डाल। ये देखो अब फिर से ये पक्षियों को दाना डाल रहा है। ये देखो ये पक्षियों को पकड़ने की कोशिश कर रहा है। ये चंगू मंगू पकड़ लिया क्या? नहीं पकड़ पाया, अब पकड़ेगा जैसा लग रहा है मुझे। ये बहुत सारे लोग खाने में व्यस्त हैं। ये आदमी बहुत खतरनाक है, पकड़ो। अरे एक पक्षी पकड़ के दिखाओ भाई। अरे पकड़ने गए ये लगता है। पकड़ाओ, कौन सी पक्षी पकड़ा? नहीं पकड़ा है, ये पोंगू है। ये काय का डेंजर है ये। डालो, जल्दी डालो। वाह, फिर बहुत पास आ रहे हैं इसके। ये आज पकड़ सकता है। अरे पकड़ लिया जैसा लग रहा है। ये शिकारी काम का नहीं है, अब दूसरा शिकारी आया। दीदी को दे दो जल्दी दीदी को। अरे ये फिर से मान नहीं रहा है, फिर से एक पक्षी पकड़ेगा जैसा लग रहा है, फिर फेंकेगा। अरे वाह, ये शिकारी हो गया है पक्षी पकड़ने में, इसलिए दूसरा शिकारी आया उसका दीदी। अब ये फिर पोटली में डाला हाथ और अब ये पकड़ने वाली है। जा। अरे लोग आ गए हैं सारे के सारे। ये न्यूज़ रिपोर्टिंग बहुत खतरनाक तरीके से चल रही है। ये शिकारी पकड़ेगा। अरे पकड़ लिया क्या? अरे पकड़ लिया जैसा लग रहा है। अब ये फिर से गया, फिर ये दूसरा शिकारी आया। ये आज दिन भर में एक आध पक्षी पकड़ पाएंगे कि नहीं पाएंगे ये पुंटूरी शिकारी लोग। जल्दी, ये बहुत सारे आ गए हैं। अब पकड़ ले। कहाँ पकड़ा? ये बीच में एक चंगू मंगू है जैसा लग रहा है। ये
ये बहुत दिमाग वाला पक्षी, इसका नाम है चंगू। और एक वाइट है, इसका नाम है वो मंगू। ये लोग वो सबको आइडिया सिखा रहा है, इसका सब चावल खा लो और भाग जाओ, और ये पकड़ भी नहीं पाएगा। Oh my god. जल्दी पकड़। लगता है आज इसका चावल खत्म हो चुका है, अब ये घर की तरफ जाएगा। अरे पकड़ लिया, पकड़ लिया।